गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज एक एजुकेशन का नया वीडियो में हम देखेंगे। हमारा HP का एक लैपटॉप आया है, XP 360 मॉडल है। उसका स्क्रीन रिप्लेसमेंट है, टच स्क्रीन का रिप्लेसमेंट है, साथ में कीबोर्ड रिप्लेसमेंट है। तो आज ये वीडियो में हम स्क्रीन रिप्लेस भी करेंगे और टच कीबोर्ड भी चेंज करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, लेट अस स्टार्ट करते वीडियो।
देखा हमारा टच पैड चेंज हो गया, स्क्रीन चेंज हो गया, स्क्रीन का पूरा यूनिट चेंज हुआ है। और पर्टिकुलर एक खासियत है मॉडल का कि इसमें स्क्रीन के साथ में टच को दोनों को रिप्लेस करना पड़ता है, कॉम्बो आता है। ठीक है, पूरा फुल रिप्लेस हो गया। देखो क्लैरिटी देखो, एकदम जबरदस्त क्लैरिटी है। और साथ में ये कीबोर्ड भी रिप्लेस हुआ है। ठीक है, आप देख सकते हो कैसा टच पैड का बराबर काम करता है। ठीक है, देखो प्रॉपर टच काम कर रहा है। ठीक है, कोई भी एप्लीकेशन अपन लगा के देख सकते हैं। ठीक है, और देखिए नया कीबोर्ड भी रिप्लेस हो गया हमारा। तो हमारा पूरा वीडियो आज कंप्लीट हुआ है। तो फ्रेंड, अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो उसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और हमारे दोस्तों के साथ में शेयर करिए। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।